वस्त्रमण्डलं समस्तपापखण्डनं सौभक्त्यचित्तरञ्जनं सदैव नन्दनन्दनं सुविच्छुगुच्छमस्तकं सुनानुदेनुहस्तकम् अनङ्गरङ्गसागरं नमामि कृष्णनागरं नमामि कृष्णनागरम्। अर्थात मैं वज्रमंडल के आदित्य आभूषण सब प्रकार के पापों को नष्ट करने वाले और अपने भक्तों के मन को आनंदित करने वाले नंद कुमार श्री कृष्ण को भजती हूँ, जिसके सिर पर मोर पंख का सुंदर मुकुट है और हाथों में ध्वनि करने वाली मुरली है, और जो कमल कला के सागर है। उन चतुर शिरोमणि श्री कृष्ण को मेरा नमस्कार है।